आज की जो महफिल है, नदीम ज़फ़र साहब, कलीम गड़बड़, रफ़ीक सरवर, मकसूद अशरफ साहब, बड़े अच्छे अच्छे अशार जो है यहाँ पर पेश किए। मैं चाहता हूँ कि गज़ल के कुछ शेर जो है आप तक पहुँचाऊँ। सरवर भाई देखें, मतला देखें, मतला कि ताज़ा फूलों सी महकती जिंदगानी हो गई। मनोज भाई के ताज़ा फूलों सी महकती जिंदगानी हो गई, एक तेरे आने से रुत कितनी सुहानी हो गई। कि ताज़ा फूलों सी महकती जिंदगानी हो गई, एक तेरे आने से रुत कितनी सुहानी हो गई। और भूषण भाई के मैं कहानी का तेरी एक मरकज़ी किरदार था। कि ताज़ा फूलों सी महकती जिंदगानी हो गई, एक तेरे आने से रुत कितनी सुहानी हो गई। मैं कहानी का तेरी एक मरकज़ी किरदार था, फिर मुकम्मल मेरे बिन कैसे कहानी हो गई। शुक्रिया शुक्रिया। कि मैं कहानी का तेरी एक मरकज़ी किरदार था, फिर मुकम्मल मेरे बिन कैसे कहानी हो गई। और हम तो वाकिफ़ थे गड़बड़, हम तो वाकिफ़ थे निदा एक दूसरे के हाल से, हम तो वाकिफ़ थे निदा एक दूसरे के हाल से, फिर हमारे दरमियाँ क्यों बदगुमानी हो गई। कि हम तो वाकिफ़ थे निदा एक दूसरे के हाल से, फिर हमारे दरमियाँ क्यों बदगुमानी हो गई। एक मतलब दो तीन शेर देखेगा। हम जो महताब के हमराह निकल जाते हैं, मकसूद भाई कि हम जो महताब के हमराह निकल जाते हैं, जाने क्यों लहजे चरागों के बदल जाते हैं। हम जो महताब, शुक्रिया कि हम जो महताब के हमराह निकल जाते हैं, जाने क्यों लहजे चरागों के बदल जाते हैं। और जन्म लेते हैं कहानी में नए मोड़ जहां, कि जन्म लेते हैं कहानी में नए मोड़ जहां, हम अकेले कई किरदार में ढल जाते हैं। कि जन्म लेते हैं कहानी में नए मोड़ जहां, हम अकेले कई किरदार में ढल जाते हैं। और एक मतलब हवा में, मनोज भाई के हवा में छोड़ के आना तो एक बहाना था। कि हवा में छोड़ के आना तो एक बहाना था, मुझे तो अपने चरागों को आजमाना था। कि हवा में, शुक्रिया, कि हवा में छोड़ के आना तो एक बहाना था, हवा में छोड़ के आना तो एक बहाना था, मुझे तो अपने चरागों को आजमाना था। और मैं एक खुशी के लिए, सरवर भाई, कि मैं खुशी के लिए उसको छोड़ता कैसे, कि मैं खुशी के लिए उसको छोड़ता कैसे। मेरा तो दर्द से रिश्ता बहुत पुराना था, कि मैं खुशी के लिए उसको छोड़ता कैसे। मेरा तो दर्द से रिश्ता बहुत पुराना था, अब बिछड़ गए हो तो क्यों याद करके रोते हो। कि बिछड़ गए हो तो क्यों याद करके रोते हो, एक अजनबी की तरह मुझको भूल जाना था। कि बिछड़ गए, शुक्रिया, कि बिछड़ गए हो तो क्यों याद करके रोते हो, एक अजनबी की तरह मुझको भूल जाना था। और एक मतलब चंद शेर देखें कि जो तेरी याद के, मनोज भाई, जो तेरी याद के साए में चलने लगते हैं, कि जो तेरी याद के साए में चलने लगते हैं, तो छाले पाँव के खुशबू उगलने लगते हैं। कि जो तेरी याद के साए में चलने लगते हैं, तो छाले पाँव के खुशबू उगलने लगते हैं। अब बस एक हल्की सी दस्तक बहार देती है, कि बस एक हल्की सी दस्तक बहार देती है, बरहना पेड़ों के तेवर बदलने लगते हैं। कि बस एक हल्की सी दस्तक बहार देती है, बरहना पेड़ों के तेवर बदलने लगते हैं। भूषण भाई के बरहना पेड़ों के तेवर बदलने लगते हैं। उन आफताबों पे मैं कैसे एतबार करूं, जो शाम होने से पहले ही ढलने लगते हैं। कि उन आफताबों पे, शुक्रिया, कि उन आफताबों पे मैं कैसे एतबार करूं, उन आफताबों पे मैं कैसे एतबार करूं, जो शाम होने से पहले ही ढलने लगते हैं, जो शाम होने से
पहले ही ढलने लगते हैं। और ये शेर के मकाने ज़ात में कंदील तुम जलाए रखो, मकाने ज़ात में कंदील तुम जलाए रखो, वगरना जहन में आसेब पलने लगते हैं। कि मकाने ज़ात में कंदील तुम जलाए रखो, वगरना जहन में आसेब पलने लगते हैं। एक मतलब एक दो तीन शेर देखें कि अंदाज़े गुफ्तगू से गुले तर लगा मुझे, अंदाज़े गुफ्तगू से गुले तर लगा मुझे, उसमें उतर के देखा तो पत्थर लगा मुझे। कि अंदाज़े गुफ्तगू से गुले तर लगा मुझे, उसमें उतर के देखा तो पत्थर लगा मुझे। और मेरी निगाह अपने ही चेहरे पे जब पड़ी, कि मेरी निगाह अपने ही चेहरे पे जब पड़ी, हर चेहरा मेरे चेहरे से बेहतर लगा मुझे, हर चेहरा मेरे चेहरे से बेहतर लगा मुझे। और मैंने रखा था जिसको दिलो जान से भी करीब, कि मैंने रखा था जिसको दिलो जान से भी करीब, वो शख्स आस्तीन के अंदर लगा मुझे। कि जिसको रखा था मैंने दिलो जान से भी करीब, वो शख्स आस्तीन के अंदर लगा मुझे। एक मतलब कुछ शेर देखें कि गुजरे पल जब सामने आने लगते हैं, गज़ल का मतलब देखें कि गुजरे पल जब सामने आने लगते हैं, जख्म जिगर के पर फैलाने लगते हैं। कि गुजरे पल जब सामने आने लगते हैं, गुजरे लम्हे सामने आने लगते हैं, जख्म जिगर के पर फैलाने लगते हैं। देखते ही उस शौक बदन का हुस्न जमाल, मनोज भाई के देखते ही उस शौक बदन का हुस्न जमाल, गूंगे भी आवाज़ लगाने लगते हैं। कि देख के शेर है कि गुजरे पल जब सामने आने लगते हैं, जख्म जिगर के पर फैलाने लगते हैं। देखते ही उस शौक बदन का हुस्न जमाल, गूंगे भी आवाज़ लगाने लगते हैं। रंग तेरी तस्वीर में जब भी भरता हूँ, कि रंग तेरी तस्वीर में जब भी भरता हूँ, तितली भौरे गुल मुरझाने लगते हैं। कि रंग शुक्रिया के रंग तेरी तस्वीर में जब भी भरता हूँ, तितली भौरे गुल मुरझाने लगते हैं। सन्नाटों में याद तेरी जब आती है, कि सन्नाटों में याद तेरी जब आती है, दर्द के पंछी शोर मचाने लगते हैं। कि सन्नाटों में याद तेरी जब आती है, सन्नाटों में याद तेरी जब आती है, दर्द के पंछी शोर मचाने लगते हैं। जब भी कभी उस शौक का चर्चा होता है, कि जब भी कभी उस शौक का चर्चा होता है, लोग हवा में तीर चलाने लगते हैं। कि जब भी कभी उस शौक का चर्चा होता है, लोग हवा में तीर चलाने लगते हैं। एक मतलब चंद शेर हरफ आखिर देख लें। आपके नए सिंगार में है, बोसन भाई के चांद आपके नए सिंगार में है, क्या कयामत के इंतजार में है। कि चांद आपके नए सिंगार में है, क्या कयामत के इंतजार में है। जख्म खुशबू उगलने लगते हैं, कि जख्म खुशबू उगलने लगते हैं, तीर कैसा निगाहे यार में है। शुक्रिया। कि जख्म खुशबू उगलने लगते हैं, कि जख्म खुशबू उगलने लगते हैं, तीर कैसा निगाहे यार में है। और इश्क का फलसफा समझते हो, कि इश्क का फलसफा समझते हो, इश्क की जीत सिर्फ हार में है। कि इश्क का फलसफा समझते हो, इश्क का फलसफा समझते हो, इश्क की जीत सिर्फ हार में है। बुझ गए सब मोहब्बतों के चिराग, कि बुझ गए सब मोहब्बतों के चिराग, अब हवा किसके इंतजार में है। कि बुझ गए सब मोहब्बतों के चिराग,
अब हवा किसके इंतज़ार में है, अब हवा किसके इंतज़ार में है। और ये शेर बतौर ख़ास के अब हवा किसके इंतज़ार में है। गर मेरा तुझ पे इख्तियार नहीं, गर मेरा तुझ पे इख्तियार नहीं, ख्वाब तो मेरे इख्तियार में है कि गर मेरा तुझ पे इख्तियार नहीं, ख्वाब